चल फेंको। और ये बोलकर ये दोनों अपनी अपनी रस्सी को फेंक कर इस कंटेनर में फंसा देते हैं और फंसा कर ये अपनी बाइक से इन कंटेनर को खींचने लगते हैं। तभी इसे खींचते हुए ये दोनों लोग देख लेते हैं और जल्दी से अपने ट्रक से उतरकर उसके पीछे लग जाते हैं। फिर इधर ये आदमी इस कंटेनर को ले जाते हुए कहता है, वो उठा लिया ना हमने कंटेनर। तब ये लड़का कहता है, वाह उस्ताद वाह, बाइकों से जान छूटेगी तो हम इस बड़े गाड़ियों में शेयर करेंगे। और ये बोलकर ये जैसे ही इस कंटेनर को खोलने जाते हैं तभी देखते हैं कि इस कंटेनर में तो कुछ भी नहीं है। फिर ये आदमी कहता है, अबे ये इसमें से गाड़ी कहाँ चली गई? तब ये लड़का कहता है, उस्ताद लगता है इसमें की गाड़ी पीछे ही रह गई है, चलो उसे ढूंढने चलते हैं। और ये बोलकर ये इस गाड़ी के पास पहुंच जाते हैं। फिर जैसे ही इस गाड़ी के साथ सेल्फी ले ही रहे होते हैं तभी यहाँ पर ये दोनों गाड़ी वाला आदमी आ जाते हैं। फिर आगे जो इन दोनों चोर के साथ हुआ वो देखने से पहले श्री राम जी के नाम लेकर इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख देना। फिर इन दोनों चोर को पकड़कर इन्हें धो डालते हैं।